इन पार्सल को ऑर्डर किए हुए काफी दिन हो चुका था और अब ये फाइनली आ चुके हैं, तो चलो इसको अनबॉक्स करते हैं। तो मैंने कुछ क्राफ्ट मटेरियल ऑर्डर किया था। सबसे पहले बॉक्स में हमारे पास है B7000 ग्लू। ये पैक ऑफ 2 में रिसीव हुआ था, यानी कि कॉम्बो पैक था 149 रुपीज का, 50-50 ml है। ओके, तो जो सेकंड पार्सल था उसके लिए मैं एक्साइटेड तो बहुत ज्यादा थी, बट उसको खोलते खोलते मैंने अपना कांड खुद ही कर दिया। तो जब मैं ना रोल खोलने लगी ना, तो ये शीट्स मेरे से फट गई। मैंने ये शीट्स मंगवाई थी कलरफुल, जिससे आप कोई भी चीज को डेकोरेट कर सकते हो, क्योंकि मेरे को इनकी बहुत ज्यादा नीड थी। मैं ऑर्गेनाइजर बनाने वाली हूँ इनसे काफी सारे। अभी तक मैं शीट्स का दुख लेके बैठी हुई थी, पर फिर मेरे को मिल गई है फ्री का स्टिकर और मैं खुश हो गई। चलो अब कल मिलते हैं, बाय बाय।